हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हमारा रेडमी नोट 12 प्रो 5G फ़ोन है। तो रेडमी नोट 12 प्रो 5G फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम है, तो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, और जो भी हमारे फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम एंड स्पीकर प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कैसे कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाने ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं हमारे फ़ोन में इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाले आइकन्स ओपन ही आएंगे। सेटिंग्स पे जाना है और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन ही आएगी। तो जो हमारे फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम एंड नोटिफिकेशंस प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कैसे करेंगे, स्पीकर प्रॉब्लम को। तो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए साउंड सेटिंग पे जाना है, जहाँ से आप साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे अगर आपके फ़ोन में साउंड वगैरह शो नहीं हो रहा है और आपको साइलेंट मोड पे, तो इसको ऑफ़ कर देने से साउंड वगैरह आपके फ़ोन में शो होने लगेगा। और मीडिया साउंड भी शो नहीं हो रहा है तो इसको भी आपको ऑफ़ कर देने से मीडिया साउंड भी आपके फ़ोन में शो होने लगता है। फिर भी अगर आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो डू नॉट डिस्टर्ब जैसे अगर आपके फ़ोन में ऑन हो रखा है तो इसको भी ऑफ़ कर देना है। तो इसके ज़रिए भी आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और जैसे अगर आपके फ़ोन में लो साउंड हो रहा है तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सर्च करना है स्पीकर यहाँ पर सर्च करना है क्लियर स्पीकर। और यहाँ पर शो नहीं, साउंड प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं इस तरीके से भी। और जैसे आपके फ़ोन में फिर भी सॉल्व नहीं हो तो सिंपली साउंड सेटिंग पे जाकर भी एक्सेसिबिलिटी सेटिंग पे जाकर आप देखते हैं कि यहाँ पर सेटिंग्स आती है, जहाँ से स्पीकर प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। स्विच टू स्पीकर को ऑन ऑफ करके आप स्पीकर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो इस तरीके से स्पीकर प्रॉब्लम है साउंड लो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और फिर इस सॉल्व होता है आपका फ़ोन को जैक वायर को साफ़ कर लेना है, जिससे हमारे फ़ोन की जो लो साउंड प्रॉब्लम है वो भी साफ़ हो जाएगी। तो इस तरीके से स्पीकर प्रॉब्लम एंड लो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं रेडमी फ़ोन में। तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करें।